1 से 1.5 लाख रुपए लगा के मात्र 8 महीना में तुम अपने पैसा डबल कर सकत गांव में रहकर बकरा पालन करके। बकरी पालन की जानकारी हमने दी, हम तुम्हें बताएं बकरा पालन। तुम कोनो ही बड़ी नस्ल जैसे सूजत, सिरोही, तोतापरी के 4-4, 5-5 महीना की बच्चा ले आओ, ज्यादा से ज्यादा तुम्हें 5,000 को एक बच्चा मिले। हम कहते तुम्हें ज्यादा शुरुआत नहीं करना, तो मात्र 20 बच्चा ले आओ कि देखिए आज 1 लाख की तुम्हारे 50,000 उनकी खान खुराक मान लो 8 महीना की। अब 5 महीना के भी आए थे, 8 महीना तुमने अपने घरे रह के उन्हें पाल लाओ। अब इतने बड़े हो जाए कभी 20 से 25,000 को एक बकरा बिके, तो सोच लो तुम पर प्रॉफिट अपनी लागत। और सबसे बड़ी बात है बकरन को इम्यून सिस्टम इतना अच्छा रहता है कि उन्हें कोनो रोग नहीं आउत है। और बच्चा कितना से लेने भी हम तुम्हें बता दें, कल परों में हम 20 बच्चा मंगा रहे, तो उनकी भी डेली वीडियो आए। तुम अगर घरे रह के पैसा कमाने हैं खेती के संगे, तो हमें अब से फॉलो कर लो। हम तुम्हें ऐसी जानकारी देते रहे बिल्कुल डेली के डेली।